अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद सुहेब एक दफ़ा फिर उमैस अली ख़ान के साथ मीरपुर वाले नफीस वाले। और अब की दफ़ा हम लेके आए हैं सोनी A7 III की अनबॉक्सिंग। बड़ी ज़्यादा डिमांड आ रही थी इस कैमरे की अनबॉक्सिंग की, तो आज तक कभी अनबॉक्सिंग का चांस नहीं मिला था। तो आज हमें ये चांस मिला था, तो हमने इस चांस से फ़ायदा भी उठाया। और बड़ा ज़बरदस्त कैमरा है। इसकी बाकी तारीफ़ उमैस भाई करेंगे। उमैस भाई के मुंह से इसकी तारीफ़ ज़्यादा अच्छी लगी, जो कि इन्होंने इस चीज़ के बारे में ज़्यादा रिसर्च की हुई है मेरे मुकाबले में। तो उमैस भाई, कैसी प्रोडक्ट है A7 III? दुख दर्द का इजहार ना कीजिएगा, खुशी का इजहार कीजिएगा। A7 III बेसिकली सोनी के, अगर आप अल्फ़ा सीरीज़ देखें तो इससे पहले A7S2 आया था, A7R आया था। इन्होंने हाइब्रिड बनाया, फोटोग्राफी के लिए भी और वीडियो के लिए भी। इसमें इक्वली अच्छे फीचर्स मौजूद हैं। बैटरी लाइफ इसमें बढ़ा दी है। इससे प्रीवियस जितने A7 सीरीज़ के कैमरे थे उसकी बैटरी लाइफ का इशू था, बैटरी लाइफ बढ़ गई है। 693 ऑटो फोकस पॉइंट से ऑटो फोकसिंग ज़बरदस्त है इसके अपने नेटिव लेंसेज के साथ। और भी मज़ीद इसकी फीचर्स हैं, लेकिन अभी अनबॉक्सिंग करते हैं। ये रहा, ये उमैस भाई की हम कटिंग करने लगे हैं A7 III के लिए। बस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये A7 III पे छुरी फिर गई है। ये टिकटॉक चल रहा है पीछे, ये चल जाता है कभी कभी। हम बिहाइंड द सीन्स आपको दिखाते नहीं है, बड़े मज़े की होती हैं, लेकिन हम उसको पी जाते हैं। आप बिहाइंड द सीन्स देखेंगे ना तो बड़ा मज़ा आएगा। तो मैं भी खोल लिया कैमरा, ये तो खाली है। ये वही वाली है। अच्छा, इसमें स्ट्रैप नहीं आई थी। हाँ जी, ये रहा कैमरा, ये आ गई। सबसे पहले चीज़ें निकालते हैं। ये से निकलेगी, ये से निकलेगी। ये आ गई A7 की स्ट्रैप, ये आ गई बैटरी, ये आ गई इसकी चार्जिंग केबल, ये आ गया इसकी चार्जिंग एडाप्टर, और सबसे लास्ट में आ गया हमारा मिनी मॉन्स्टर A7 III। उमैस भाई जी, कॉन्ग्रेचुलेशंस, फर्स्ट A7 III इन मीरपुर। ये वीडियो में जो हमने पिक्चर अपलोड की थी, पिक्चर जल्दी अपलोड कर रही थी, कैमरा पहुंचा था हमारे पास, तो इसलिए हमने अब इसकी अनबॉक्सिंग की है कंप्लीट। अनबॉक्सिंग की वीडियो डालने में थोड़ा लेट हो गए थे लेकिन चांस हमें अब मिला था। उमैस भाई, कैसी फील है? ऑब्वियसली थोड़ा बड़ा है। पहले मैं A65 यूज़ करता रहा था, अब ये ग्रिप इसकी अच्छी है, बॉडी इसकी वेदर प्रूफ्ड है, तो फील तो बहुत अच्छी है। फुल फ्रेम है, बहुत अच्छी फील। चलाएंगे तो मज़ा आएगा। नहीं, मैं आपकी फील का, जो आपकी फीलिंग्स है ना, इंटरनल फीलिंग्स, मुझे उनका बहुत बेहतर अंदाज़ा है। उमैस भाई को जितनी खुशी हो रही है, इससे ज़्यादा एक्सप्रेस नहीं कर सकता। इससे ज़्यादा खुशी उमैस भाई को आज, इससे पहले नहीं हुई। एक और बंदा उसको इस टाइम पे बहुत खुशी हो रही होगी। नहीं, उसको हम दिखाना चाहेंगे, अगर वो हमारे साथ आ जाए। एक बंदा हमारे साथ मौजूद है, लेकिन वो पीछे खड़ा हुआ हंस रहा है। आप आदिल भाई हमें ज्वाइन करेंगे? आ जाए, आप एक भी शक्ल दिखा दीजिए कि वो बंदा कौन है, तो वो भी देख लेंगे, एक जरा सा आपका दीदार हो जाएगा। मुझे भी काफी खुशी है इस कैमरे की। इस बंदे को, इस बंदे को भी बहुत ज्यादा खुशी है, और ये एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा अपनी फीलिंग्स को। उधर देख के आप जरा सा इजहार कर दीजिए ना, तो उनको इजहार कर ही नहीं सकता। इजहार कर सकता होता तो पहले कर चुका होता। अच्छा, अल्फाज में बहुत दफा किया। ये उमैस भाई का अकाउंटेंट है, और बड़ी मुश्किल से, बड़े प्यार से उमैस भाई ने इसको ट्रेन किया है, और ये कुछ ज़्यादा ट्रेन हो गया। अब उम्मीद करते हैं आपको ये छोटा सा हमारा जो ये अनबॉक्सिंग का सेशन था पसंद आया होगा। जल्द से जल्द उमैस भाई इसके लिए जो रिव्यूज़ है, सैम्पल इमेजेस और वीडियोस उमैस भाई हमें प्रोवाइड करेंगे, तो हम आपके साथ लाजमी शेयर करेंगे। उमैस भाई, लास्ट वर्ड कुछ कहना चाहते हैं? बहुत खुश। थैंक यू सो मच। थैंक यू। इतनी खुशी। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। मोहम्मद सुहेब को, आदिल को और उमैस भाई को कराची कैमरा सेंटर से इजाज़त दीजिए, इस उम्मीद के साथ कि हम जल्द से जल्द कोई ना कोई अच्छी से अच्छी वीडियो आपके लिए लेके आएंगे। फ़ी अमान अल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।